हाँ तो दोस्तों, हम आपके लिए लेके आए हैं ये लोको पायलट और ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए आपकी हेल्पफुल एक किताब, जिसकी अनबॉक्सिंग हम अभी करने जा रहे हैं। जो राजीव कुमार के नाम पे वचरा जी मंदिर में डिलीवर हुई है। गुजरात स्टेट में डिलीवर हुई है। ये बुक आप देख सकते हैं। अभी इसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, तो उसके लिए हमें एक कटर की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर हमने कटर से काटना शुरू कर दिया है। ये हमारा वही कटर है जो हम पिछली अनबॉक्सिंग में यूज़ किया था, और वही बंदा है जिसको हमने पिछली अनबॉक्सिंग में यूज़ किया था। अगर हम इसको थोड़ा समझाएंगे तो हम इसको बताना चाहेंगे कि इसके पीछे एक कवर होता है जिसको पहले फाड़ना होता है, जरूरी होता है। और उसके बाद इसको कट कार्ड रहेगा। ये हर बार बेवकूफ़ी करता है, पिछली बार हाथ काट लिया था। और इस पे हम आपको दिखाना चाहेंगे, इसमें यहाँ पे एक बिल भी आपको इसके साथ मिलेगा। 30 रुपये वाली पट्टी करवाई थी। ये देखिए, इस बिल में आपके आप देख रहे हैं कि ये बिल 199 रुपीज़ की ये बुक है, 59 और 159 की एक्चुअली बुक थी, और इस पर डिलीवरी चार्ज वगैरह ऐड करके 199 की आपको बुक पड़ेगी। और ये बुक मैं आपका कहना चाहूँगा कि ये बुक आपके इस एग्ज़ाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। पर आपको इसमें 199 में 1 रुपया वापस नहीं दिया जाएगा। ये आप जांच करते समय डिलीवरी बॉय से मांगने की कोशिश ना करें, क्योंकि वो 200 ही रुपये आपसे लेकर जाएगा। क्योंकि हमने भी ऑब्जेक्शन किया था, जिस वजह से हम रिटर्न भी करने वाले थे, बट हमने उसका कोई लाभ नहीं हो पाया हमें। हम अफसोस जता रहे हैं इस बात का। तो देखिए, ये बुक आपके सामने है। प्लीज़ कटर इसको कटर से 1 रुपया ना काटें, इसको हाथों से फाड़ना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि कटर से कट सकता है। इसमें पन्नी आएगी आपके लिए। सेफ्टी ज़रूरी है, क्योंकि आप जानते हैं सेफ्टी फर्स्ट है। हाँ, सेफ्टी फर्स्ट है, सुजुकी का नियम है, सेफ्टी फर्स्ट। अनबॉक्सिंग हम कर रहे हैं। आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे अरिहंत की ये किताब है। हाँ, और ये बहुत ही फेमस, बहुत ही अच्छा एक राइटर है। नहीं, बिल्कुल चमचमाती हुई बुक आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें देख सकते हैं आप क्या क्या दिया गया है। फर्स्ट स्टेज, जिसमें गणित, सामान्य बुद्धि, तर्क शक्ति, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स पर आधारित ये ऑलराउंडर एक किताब है। अगर आप इस किताब को ले लेंगे तो इस किताब के बाद आपको दूसरी कोई किताब लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप यही किताब लें। कंप्यूटर आधारित, और इसमें कंप्यूटर आधारित परीक्षा 2018 की एक टैग लगा हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं। और इसकी दूसरी तरफ आप देख सकते हैं, इसके ऊपर 245 रुपीज़ का इसमें टैग लगा है, जो अब मात्र आपको 200 रुपये में डिलीवरी चार्ज ऐड करके 200 रुपये में आपको मिलती है। मतलब 50 रुपये आपको डिस्काउंट के तौर पे आपको छोड़ दिए जाते हैं। और इसमें देख सकते हैं कि ये स्पेशल इसकी बुक की विशेषताएं क्या है। परीक्षा पैटर्न के अनुसार परीक्षा में पूछे जाने वाले सभी टॉपिक्स का संपूर्ण कवरेज। इस किताब में आपको संपूर्ण कवरेज मिलेगा, जो आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अध्यायवार थ्योरी प्राप्त संख्या में MCQs के साथ एवं गणित एवं तर्क शक्ति योग्यता के दिए गए सभी प्रश्न विस्तृत हल सहित आपको इसमें मिलेंगे। और परीक्षा पैटर्न के सटीक विश्लेषण हेतु सॉल्व पेपर 2014-13 सभी पेपर्स आपको सॉल्व पेपर भी मिलेंगे। इससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। स्वयं जांच हेतु 5 प्रैक्टिस सेट्स के साथ आपको 5 प्रैक्टिस सेट्स भी मिलेंगे। मॉडल पेपर बोलते थे हम जीने स्कूल टाइम में। और आप देख सकते हैं स्पेशली रेलवे भर्ती के लिए है, भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त एक बुक है। तो अब हम इसको खोलने जा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें क्या हम इसको खोलने जा रहे हैं। ये देखिए, इसके पहले पेज पे इसके बारे में लिखा गया है, रेलवे भर्ती बोर्ड RRBS असिस्टेंट लोको पायलट एवं। तो अब हम पॉइंट पे आते हैं। कितने पार्ट हैं इसमें? तो देखिए, सबसे आपको पहले किस चीज़ की डिटेल विशेष सूची, इसमें विशेष सूची दी गई है। देखिए, मैं बताना चाहूँगा आपको विशेष सूची में क्या क्या है। सबसे पहले इसमें कितने पेज है हम उसके बारे में बताना चाहेंगे। 1 से लेके 42 पेजेस इसमें टोटल है। इसमें एक गणित, सामान्य बुद्धि, तर्क शक्ति, सामान्य विज्ञान, सामान्य जागरूकता वगैरह दिए गए हैं। और ठीक है, इसमें मैथमेटिक्स के 22 जो चैप्टर्स है। और बताना चाहूँगा कि सामान्य बुद्धि से संबंधित भी इसमें 16 चैप्टर्स हैं। सामान्य विज्ञान में 3 चैप्टर्स हैं। सामान्य जागरूकता के 5 चैप्टर्स हैं। चलो, तो हम अब टॉपिक। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इसमें 2018 की, दोस्तों ये बहुत ही बड़ी बात है किताब में। इस किताब में 2018 की जो वैकेंसीज़ है वो भी दी गई है। देखिए, कास्ट वाइज वैकेंसीज दी गई हैं, आप देख सकते हैं। मैं बोलना चाहूँगा कि ये सिर्फ 2018 की इस भर्ती के लिए ही ये बुक की पब्लिशिंग हुआ है।
और मैं इस किताब को लेने के लिए आपको गाइड करूँगा। प्लीज़ किताब ज़रूर लें। इसमें सभी टोटल वैकेंसीज़ वगैरह आपको दी गई है। अपने अलग अलग अहमदाबाद की देख सकते हो आप, अहमदाबाद की वैकेंसीज़ वगैरह शो की गई हैं, सभी वैकेंसी शो की गए हैं। कृपया आप देखिए। मैं बताना चाहूँगा कि जिन जिन व्यक्तियों ने अहमदाबाद के लिए लोको पायलट की एग्ज़ाम भरा है उनके लिए बहुत ही एक नेगेटिव पॉइंट है कि 164 टोटल वैकेंसी है। बाकी अदर स्टेट में भरते तो बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ थी। अहमदाबाद के लिए ओनली 164 वैकेंसीज़ आप देख सकते हो। फर्स्ट नंबर पे ADI लिखा है, ADI अहमदाबाद के लिए है, तो उनके लिए नेगेटिव पॉइंट होगा कि कंपटीशन ज़्यादा होगा और वैकेंसीज़ कम होंगी। तो हम चलते हैं आगे मेन मुद्दे पे। आगे घटनाक्रम वगैरह दिए गए हैं इसमें, समसामयिक घटनाक्रम। ये शायद लेटेस्ट अपडेट है इनका, जो अभी लेटेस्ट अपडेट हुए थे उनके लिए। हाँ, इसमें जो प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना, स्टैंडअप इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, अटल, हर एक चीज़ दी गई है। मुद्रा योजना, नई मंजिल योजना, जो भी हमारे PM ने लेटेस्ट योजनाएं चलाई हों उनके बारे में इसमें विस्तृत जानकारी दी गई है। तो मैं अभी आपको आगे लेके जाना चाहूँगा। किसको हाँ, इसमें देख सकते हैं आप, सामने करंट अफेयर्स दिए गए हैं, देख रहे हैं करंट अफेयर्स। तो आप देख सकते हैं इसमें सब योजनाओं की जानकारी आपको यहाँ से मिल सकती है, जैसे कि संपूर्ण रोजगार योजना, इसके अलावा काफ़ी चलाए गए हैं। यहाँ पे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, ये जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लोको पायलट के लिए, वहाँ पे इसमें दिया गया है कि मिशन बिदाऊ 3 जो कि 12 जनवरी से स्टार्ट हुआ 2018 से, चीन में स्थान रहा इसका, और ये संबंधित रहा है चीन द्वारा GPS प्रणाली के प्रभाव के उपग्रह प्रशिक्षण किया गया है इसको। बहुत सारी अन्य जानकारी आपको यहाँ से मिल सकती है। तो हम आगे चलना चाहेंगे। आगे आप देख सकते हैं कि इसमें खेल और खिलाड़ी 2018 के विश्व कप वगैरह जो उनके बारे में दिखाया गया है। अंडर-19 विश्व कप 2018 न्यूजीलैंड में 3 फरवरी 2018 को खेले गए थे जब विश्व कप, आपने देखे ही होंगे वो विश्व कप। तो हम ज़्यादा आपका ध्यान आगे मेन क्वेश्चंस की तरफ लेके हो जाते हुए अभी देखिए, राजीव कुमार व्यक्तित्व दक्षिण नीति आयोग, आप देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट इसमें दिए गए हैं। अभी सोल्व क्वेश्चन भी है, MCQ भी है इसमें, आप देख सकते हैं। सोल्व पेपर 2014 में जो असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन भर्ती में जो आपको एग्ज़ाम क्वेश्चन आए थे, वो क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं। हम आपको थोड़ा थोड़ा करके बताना चाहेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं देते हुए। फ्लैश ऑन करना, आप देख सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि ये किताब आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। अगर आप रेलवे भर्ती के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ ये किताब ज़रूर लें। अंत में आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आप रेलवे भर्ती में जाना चाहेंगे तो अब आपकी मंजिल दूर नहीं है। आप ये किताब ले लीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। तो थैंक यू। मैं और मेरा सहयोगी राजीव और हम शिवदास, हमने वीडियो बनाई है। मैं चाहूँगा कि आप हमारी नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करें। गूगली का फ़ोन आ गया। थैंक यू।